मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। दोस्तों, आजकल जैसे कि सर्दियों का दिन चल रहा है तो ऐसे में खांसी और बलगम की शिकायत कई लोगों को हो जाती है और कई लोगों को ऐसे मौसम में काली खांसी भी हो जाती है जिसे कुकर खांसी भी कहा जाता है। ये समस्या ज़्यादातर 5 से 15 साल तक के बच्चों में होती है, लेकिन बड़े भी कई बार इससे प्रभावित हो सकते हैं। काली खांसी संक्रामक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को होता है। इस बीमारी में रोगी को लगातार खांसना, एकदम से खांसी उठना, सांस लेने में तकलीफ होने जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। काली खांसी से निजात पाने के लिए लोग कई दवाओं का सेवन करते हैं, लेकिन आप चाहें तो आज जो घरेलू उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं उन्हें अपनाकर भी काली खांसी को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले उपाय की, जिसमें हम सबसे पहले जिक्र करेंगे अदरक का। अदरक में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कफ को ख़त्म करने में मददगार होती हैं। अदरक को पीस कर रस निकाल लें। अब इसमें शहद मिलाकर पिएं। इसके अलावा आप अदरक का रस, नींबू का रस, प्याज का रस मिलाकर पिएं। रोज़ाना अदरक का सेवन करने से काली खांसी कुछ ही हफ्तों में दूर हो जाती है। बात करेंगे अब हल्दी की। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल गुण होते हैं जो गले में बलगम जमा नहीं होने देते। 1 चम्मच शहद में हल्दी मिलाकर खाएं। इसके अलावा आप हल्दी वाला दूध भी पी सकते हैं। हल्दी बहुत जल्द ही सर्दी और ज़ुकाम को ख़त्म करती है। बात करेंगे अब लहसुन की। लहसुन से नेचुरल तरीके से काली खांसी से आप छुटकारा पा सकते हैं। 1 चम्मच लहसुन की बारीक कटी कलियों को पानी में उबाल लें। अब इस पानी से भाप लें। रोज़ाना भाप लेने से काली खांसी 2 हफ्तों में ठीक हो जाती है। इसके साथ डाइट में लहसुन को शामिल करने से सर्दियों में होने वाली बीमारियों से आप राहत पा सकते हैं। बात करेंगे अब अजवाइन की। 4 चम्मच जैतून के तेल में 3-4 बूंदे अजवाइन की पत्तियां डालकर हल्का गर्म करें। जब तेल गुनगुना हो जाए तो इसे रात को सोने से पहले छाती की मालिश करें। इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। बात करेंगे अब मुलैठी की। गला खराब या खांसी होने पर मुलैठी का सेवन करना अच्छा होता है। मुलैठी का एक छोटा टुकड़ा लेकर उसको मुंह में डालकर चूसने से काली खांसी में राहत मिलती है। बात करेंगे अब शहद और मूली के रस की। 1 चम्मच शहद में 1 चम्मच मूली का रस मिलाकर पी लें। आप चाहें तो इसमें सेंधा नमक मिलाकर भी पी सकते हैं। दिन में 2 से 3 बार पीने से छाती में बलगम और काली खांसी से राहत मिलती है। बात करेंगे अब केसर की। केसर काली खांसी को ख़त्म करने के लिए रामबाण इलाज माना जाता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो इन्फेक्शन को फैलने से रोकने के साथ ही ज़ुकाम से भी राहत देती हैं। 6 केसर के स्टिग्मा में आप आधा कप पानी डालकर घोल लें। इस घोल का रोज़ाना सेवन करें। आपको काली खांसी में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। उम्मीद करते हैं काली खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए अभी बताए गए टिप्स आपको बेहद पसंद आए होंगे। बहुत जल्द मिलेंगे ऐसी ही किसी खास जानकारी के साथ। फिलहाल अभी के लिए बोल्ड स्काई में बस इतना ही।